देखो ये पंछी इतनी ज्यादा आलसी होती है कि ये कभी भी अपना घर नहीं बनाती। यहाँ तक कि जब इसके अंडे देने का समय आता है तो भी ये अपना घर नहीं बनाती और ये अपने अंडे देने के लिए किसी ऐसे घोंसले को ढूंढती है जिसमें पहले से ही दूसरों के अंडे मौजूद होते हैं। और जब इसके अंडों से बच्चे बाहर निकल जाते हैं तो वो आपस में ही लड़ने लगते हैं। और ये पंछी कोई और नहीं बल्कि कुकू बर्ड है। आग से ही चेयर को साफ क्यों किया जाता है? क्या चेयर को साफ करने का कोई और तरीका नहीं है? क्योंकि इस तरह के काफी सारे वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। असल में क्रिकेट और किसी और आउटडोर गेम स्टूडियो की सीट पर सूरज की किरणें पड़ती रहती हैं, जिस कारण उनका कलर जल्दी फेड हो जाता है। इसीलिए फ्लेम की हेल्प से पिघलाकर इसे नया किया जाता है। देखो जब ये बंदा अपने घोड़े के पैर को चेक करता है और उसके पैर से नाल को निकालता है तो उसे पता चलता है कि घोड़े के खुर में काफी गंदगी है, साथ ही उसके खुर बढ़ने लगे हैं। तो ये बंदा घोड़े के खुर को एक नुकीले औजार से साफ करने लगता है। देखो जिस तरह से हमारे नाखून बढ़ते हैं उसी तरह से घोड़े के खुर भी बढ़ते हैं, जिस पर इन्हें नाल पहनाई जाती है। और अगर ऐसे में खुर बड़े हो जाते हैं तो घोड़े को काफी दर्द होता है। इसीलिए समय समय पर इनकी नाल को हटाकर खुर को साफ करना होता है, जिसके बाद इन्हें दोबारा से नाल पहना दी जाती है।